Hey everyone, welcome back to the channel. I hope you guys are doing extremely well. So आज का वीडियो बहुत डिफरेंट होने वाला है क्योंकि in this video I'll be reviewing the MacBook 14 inch Pro. Yes. Now a month back मैंने MacBook 14 inch Pro लिया था and उस time बहुत लोगों ने मेरे को बोला कि make an unboxing video. And I thought of making one and फिर मुझे realize हुआ कि क्या ही profit होगा इस audience का. So it's better that I use the machine for at least a month and then I review it on the aspect of a software engineer कि should we take this. क्या प्रोज है, क्या कॉन्स है, क्या क्या नया फीचर्स है जो कि स्टैंड अपार्ट फ्रॉम द प्रीवियस एडिशंस ऑफ मैकबुक. सो या दैट इज ऑल व्हाट आई विल बी डूइंग इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड. Now, how much did it cost me? If you look at the site, the pricing is around 1,94,900. So, it did not cost me that. I had a 10% discount. See, if you are a student, you can use your college email ID and you'll get a flat 10% discount. I must be thinking, yaar, bhaiya, ab to college se pass out ho gaye. Kahan se mila email ID? Mera college ka email ID pata nahi abhi tak active hai. To maine usi ko use kar liya and I got an extra 10% discount. So, I got it for an extra 10% discount. But the only problem is, the date at which I ordered, I got this after I think 25 days. It takes a lot of time to be delivered. So if you want, probably you can walk into the nearest store and you can get one if there is. Otherwise, you can order that from apple.com, which is the online site. So baat karte hain jo 14 inch ka MacBook Pro hai, kis kis cheez pe stand out karta hai and kis kis cheez pe lack karta hai. So point wise karte hain. To pehla cheez jo ye stand out karta hai, that is definitely the looks. They have worked on the looks and now the MacBook Pro looks much sleeker and it is eye-catching. Like it is definitely eye-catching. And the other thing that they have done is they have engraved the MacBook Pro over here. And apart from that, इन्होंने bezels को बहुत कम कर दिया है. If you look at this, यहाँ पे ऊपर एक notch कर दिया है and they have utilized the entire portion of the screen जो कि पुराने वाले editions पे थे नहीं. So in looks, it does stand out. And काफी आई कैचिंग है. लाइक आई वॉज ऑन अ ट्रिप जहां मैं फ्लाइट से ट्रेवल कर रहा था एंड इवन आई डिड ट्रेवल बाई ट्रेन. मतलब लोग देख रहे थे जब आप लैपटॉप यूज करते, पीपल वेयर हैविंग अ ग्लैंस ऑफ दिस लैपटॉप. सो इट्स आई कैचिंग इफ यू आर यूजिंग इट इन पब्लिक प्लेसेस. ऑल्सो द अदर थिंग दैट दे हैव डन इज दे हैव रिमूव्ड द टच पैनल. पहले यहाँ पे टच पैनल हुआ करता था प्रीवियस एडिशन पे, दे हैव रिप्लेस्ड विद कीपैड. मुझे थोड़ा टच पैनल ज्यादा अच्छा लगता था बट देन इट्स ओके. दैट वॉज अबाउट द फर्स्ट stuff that did impress me, that was looks. Second thing that did stand out about this laptop was bringing back the ports. Yes, matlab as an editor main hamesha mujhe connector use karna padta tha. HDMI port wapas aa gaya, which is amazing. Card wala port, I think SDXI port bolte hain isko, that is back. Over here MagSafe 3 charger is back, man. Like jo pichla wala MacBook hai, matlab itna bar mere sath hua hai ki wo थंडरबोल्ट 4 के पोर्ट पे लगा हुआ रहता था चार्जर एंड कभी कभी पैर फंस गया, वो मैकबुक पूरा खींच लेता था. अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, इफ आई प्लग दिस इन, ओके आई प्लग दिस इन, ठीक है, अभी मैंने यहाँ पे पकड़ा है और अगर गलती से ये मेरा हाथ खींच भी जाए ये निकल जाता है, विच इज अमेजिंग. मतलब पहले क्या होता था, ये वाला थंडरबोल्ट आप 4 पे लगाते थे, ये खींचता था तो लैपटॉप भी खींच के चला जाता था. तो अगर टेबल पे काम कर रहे हो और पैर फिर फंस गया चार्जर पे तो भाई लैपटॉप तो नीचे गया. बट अभी क्या हुआ, अगर गलती से पैर फंसता है फिर किसी का हाथ साइड से लग जाता है तो क्या होगा, निकल जाएगा. एंड ट्रस्ट मी, आई एब्सोल्युटली लव द MagSafe 3 चार्जर. पहले एयर पे आता था एंड फिर उन्होंने प्रो में हटा दिया था बट फॉर्चुनेटली दे हैव वापस लेके आ गए. पहले 4 पोर्ट्स होते थे, जो अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं 16 इंच पे, यहाँ पे 2 थंडरबोल्ट है, इस साइड 2 है और एक हेडफोन जैक है. तो इन्होंने एक थंडरबोल्ट 3 कम किया है एंड नया लाया है एक HDMI और एक SDXI कार्ड वाला पोर्ट. अगेन इम्प्रेसिव पोर्ट्स, तो मतलब अच्छा ही है. मतलब कनेक्टर्स यूज आपको करने नहीं पड़ेंगे, फिर आपको एक्स्ट्रा कुछ खरीदना नहीं पड़ेगा. सो दैट इज अगेन अ बिग बिग प्लस अबाउट दिस मैकबुक प्रो. द थर्ड स्टफ दैट डिड इम्प्रेस मी वाज द रिड्यूस्ड फैन नॉइस. नाउ मैं जब इसका रिव्यूज देख रहा था, एप्पल डिड से कि हमने फैन स्पीड को या फिर फैन का जो इंटरनल नॉइज है उसको बहुत रिड्यूस किया है. क्योंकि पहले वाले जो एडिशंस ऑफ मैकबुक होते थे, अगर फैन उसका चलने लगा ना तो मतलब दूर दूर तक सुनाई देता था कि फैन चल रहा है भाई. तो इस पे मैं एक महीना से यूज कर रहा हूं, मैंने एटलीस्ट आज तक तो फैन का आवाज सुना नहीं है. जबकि आई एम यूजिंग FCPX लाइक फाइनल कट प्रो एक्स यूज कर रहा हूँ, लाइक पूरा नॉच पे यूज कर रहा हूँ, OBS यूज कर रहा हूँ, स्ट्रीम कर रहा हूँ. फैन का नॉइज मैंने अभी तक नहीं सुना है. दैट इज अ बिग बिग प्लस कंपेयर टू द प्रीवियस एडिशंस की रिडक्शन ऑफ फैन नॉइज जो उन्होंने प्रॉमिस किया था, दैट हैज बीन डिलीवर्ड. द फोर्थ पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, द कैमरा.
how's the camera quality? Now Apple says ki unhone 1080p HD camera diya hai. Is it? Yes. Like main bahut streams karta tha pehle and I used to use an external Logitech ka camera but ab main wo use hi nahi kar raha hu and main isi ke camera se stream kar raha hu. So you can understand agar main stream kar pa raha hu is camera se to obviously it is definitely 1080p. So agar aap meetings vagera kar rahe ho to you don't have to use an external camera kyunki bahut baar kya hota tha meetings vagera ke liye aapko external camera use karna hi padta tha with and MacBook 16 inch ya fir koi bhi cheez. Obviously it's not my top laptop but still mere personal meetings vagera ke liye main without any doubt iska jo inbuilt camera hai I can use that. So a camera is a must and Apple has again integrated that in its new model. Now the fifth point, मैं पहले एप्पल का 16 इंच यूज करता था तो मैं उस पर जो उसका इंटरनल मिक है वो यूज किया करता था तो उसकी जो आवाज होती थी ना उतनी अच्छी नहीं होती थी रिकॉर्डिंग के टाइम. तो एप्पल यहाँ पे क्लेम करता है कि 14 इंच का जो मैकबुक प्रो है उसमें स्टूडियो क्वालिटी का मिक इन्होंने दिया हुआ है. तो उसको टेस्ट करने के लिए मैंने क्या किया, मैंने बहुत सारे अपने लेक्चर्स जो है इसके इंटरनल मिक से ही रिकॉर्ड किया एंड आई फाउंड की जो ऑडियो क्वालिटी थी वो काफी बेटर थी कंपेयर टू द प्रीवियस वन. सो अगेन मिक पे काफी काम किया गया. So if you're a streamer or someone, you don't have to probably use an external mic if you're starting off with your YouTube journey or agar aap videos vagera banate ho, you can use the internal mic of this particular MacBook and it does stand out. Now coming across to the sixth point, which is the speakers acche hai, kafi acche hai. Like thoda sa inhone space kam diya hai speakers ko, but quality mein koi bhi कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है स्पीकर्स की क्वालिटी पे. सो यू कैन एब्सोल्युटली ट्रस्ट ऑन दिस. सो बहुत बार ऐसा होता होगा ना कि रात में आप सोने जा रहे हो एंड आपको बुक्स पढ़ने का बहुत मन करता है क्योंकि बुक्स जो है उससे काफी ज्यादा नॉलेज मिलती है. बट सिंस हम 9 घंटा ऑफिस या फिर 10 घंटा कॉलेज करके आगे आए हैं, हमें रात में फिर कोई बुक लेके पढ़ने का तो नहीं मन करेगा. हमें मन करेगा कि हम सो जाए, राइट. एंड अगर मैं आपको बोलूँ कि कोई आपके कान में पॉडकास्ट कर दे पूरी बुक तो आप बोलोगे यार सही चीज है. So this is where Cuckoo FM comes in. Yes. Now Cuckoo FM is India's leading audio podcasting platform. इनके platform पे 1000+ hours की non-fictional content है and इनकी rating भी 4.5+ है. But कौन कौन से आप देखते हो? Like मैं बहुत सारे biographies सुनता हूँ क्योंकि they do motivate me a lot in my day-to-day life. Like मैं भगत सिंह जी का हो गया उनका biography सुनता हूँ, भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी उनकी biography सुनता हूँ. एंड मैं कुछ नहीं करता यार, मैं बस सो जाता हूँ एंड जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता है या फिर मैं ट्रैवल कर रहा हूँ जस्ट प्लग इन माई ईयरफोन्स एंड मैं ऑडियो बुक सुनता हूँ. एंड कुछ नहीं यार, इतने अच्छे से नैरेट करते हैं ना, यू फील लाइक यू रीडिंग अ बुक विदाउट एक्चुअली स्ट्रेसिंग योर आईज एंड दैट्स द बेस्ट थिंग अबाउट कुकू एफएम. सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर यार, न्यू ईयर आ रहा है, कुछ नया बदलाव लाते हैं. Let's bring some motivation in our life. Now, if you use the coupon code NY50 in this new year, before this new year time, you'll get an exclusive discount of 50% and aapko sirf dena hai 199, which is not even 200 rupees, 199 rupees for a year. And you get access to all the content on Cuckoo FM's platform. And aap jo bhi audiobook sunne ka aapko man hai, aap sun sakte ho. And it is available in a lot of regional languages. Books ki summaries bhi hai. Sab kuch aapko mil jayega. So what are you waiting for? There's a link in the description. You should definitely check it out. And yaar, audiobook suna karo. Now the seventh point, jo ki bahut bahut important hai, if you are a student, working professional, koi bhi, that's the battery life. Now Apple claim karta hai ki 17 ghante aap is laptop ko use kar sakte ho ek bar full charge ho gaya. I did not find like 17 ghante, but I did find ki it was working for 8 to 9 hours on 100% charge. Now 8 to 9 hours bole to main recording kar raha tha, stream kar raha tha, editing kar raha tha, to main bahut heavy cheeze kar raha tha and it did suffice for 7-8-9 hours, ठीक है. एंड जो पुराना वाला जो मैकबुक यूज करता वो 3-4 घंटे में ही मतलब जान 0% मतलब 10% के नीचे आ जाता था. सो प्रॉब्ली 2x इज द बैटरी, बट अगेन काफी नया है तो शायद थोड़ा सा गिरेगा, बट स्टिल कितना ही गिरेगा. सो इन बैटरी ऑल्सो दे हैव इम्प्रूव्ड इमेंसली. नाउ कमिंग टू द 8th एंड द लास्ट बेस्ट पॉइंट अबाउट दिस इज द फास्टनेस ऑफ दिस मशीन. मैन बीस्ट है ये, मतलब मैंने 8GB वाला यूज किया हुआ है मैकबुक प्रो, इसके सामने तो मतलब ये मतलब कोई कंपैरिजन ही नहीं है, मतलब ये इतना फास्ट है. क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि जैसे मैं फाइनल कट प्रो एक्स यूज करता हूँ फॉर एडिटिंग एंड पुराने वाले में 4K वीडियोज एडिट करता था तो जो उसकी रेंडरिंग की जो स्पीड होती थी ना, मतलब अगर मैं 3-4GB का फाइल रेंडर कर रहा हूँ तो मुझे लग जाती थी 40 से 50 मिनट. इसमें 3-4GB अराउंड 10-15 मिनट में पूरा हो जाता है एंड ये इतना फास्ट है. मैं OBS चलाता हूँ, मैं एडिट करता हूँ, मैं एक्सटर्नल मॉनिटर यूज करता हूँ, मैं बहुत कुछ काम करता हूँ एंड ये भाई साहब अटकते ही नहीं है. मतलब मैं सब कुछ कर देता हूँ, ये अटकता ही नहीं है. अब पुराना वाला मशीन, मैंने OBS चलाया, मैंने फाइनल कट प्रो एक्स चलाया एंड अगर मैं गलती से कोई सबलाइम टेक्स्ट भी चला दूँ ना वो रो देता था.
मतलब इतना गंदा उसका, मतलब गंदा तो नहीं, मतलब अगर आप बहुत हैवी चीजें चलाओ तो वो 8 GB रैम सफाइज नहीं करता था. एंड वेयर इज दिस, इट्स नॉट इवन द 16 inch, इट्स द 14 inch. एंड इट इज एन एब्सोल्यूट बीस्ट इफ यू आर कंपेयरिंग फॉर स्पीड. तो प्रोबेबली अगर आप 16 inch 8 GB रैम मैकबुक प्रो इंटेल वाला ले रहे हो, आई रेकमेंड कि वो नहीं लेके थोड़ा और स्पेंड करके इसको ले लो. दिस इज एन एब्सोल्यूट बीस्ट. सो दैट वॉज अबाउट द बेटर हाफ, लाइक द बेस्ट थिंग्स अबाउट दिस लैपटॉप. नाउ काफी सारा पॉजिटिव्स तो बता दिया लैपटॉप का, व्हाट आर द नेगेटिव्स ऑफ दिस. द फर्स्ट थिंग दैट आई डिड फाइंड वॉज काफी एक्सपेंसिव है, लाइक द 8 core 14 core 16 core न्यूरल इंजन वाला जो है दैट वही 2 lakh का आता है. एंड थोड़ा थोड़ा अपग्रेड भी मैं करने जाऊँ, इफ आई थिंक फॉर द 10 core एंड द 14 core एंड द 16 core 20,000 एक्स्ट्रा है, उससे ऊपर जाओ तो 25,000 एक्स्ट्रा है. तो जो कॉस्ट डिफरेंस बिटवीन सम कोर्स, दैट्स टू एक्सपेंसिव कंपेयर, लाइक मुझे काफी एक्सपेंसिव लगा. एंड द सेकेंड थिंग दैट आई डिड नॉट लाइक अबाउट दिस पर्टिकुलर लैपटॉप इज मेमोरी. लाइक मैंने जो स्टोरेज लिया था दैट वॉज 512 GB SSD स्टोरेज एंड आई एम सफरिंग. लाइक यू आर टेकिंग दिस, आई रेकमेंड यू टू टेक 1 TB SSD स्टोरेज, 20,000 ज्यादा पड़ेगा, बट दैट इज वॉट आई रेकमेंड. आई डिड मेक अ मिस्टेक देयर. क्यों? जैसे मैं एडिट करता हूँ ना, तो फाइनल कट प्रो पे अगर मैं एडिट कर रहा हूँ तो बैकग्राउंड पे बहुत सारे फाइल्स यूज होते हैं एंड इट टेक्स अप अ लॉट ऑफ मेमोरी. एंड अगर मैं 3 या 4 वीडियो एडिट कर रहा हूँ 30-30 मिनट के, तो पूरा मेमोरी भर जाता है. एंड आई हैव टू देन रेंडर इट, फिर मुझे डिलीट करना पड़ता है वो फाइल, फिर अगेन शुरू करना पड़ता है. सो मेमोरी का थोड़ा इश्यू है. आई विल ऑलवेज रिकमेंड अगर आप मैकबुक ले रहे हो 256 512 अवॉइड किया करो, 1 TB ही लिया करो. दैट्स माई पर्सनल रिकमेंडेशन. मैं 256 इससे पहले यूज करता था मैकबुक एयर में, उधर भी सेम परेशानी होती थी, एक दो वीडियो एडिट करने के बाद मेमोरी का इशू, इधर भी 3-4 के बाद मतलब मेमोरी फुल हो जाता. सो दैट्स अ बिग कंसर्न अबाउट फॉर मी. सो आई रेकमेंड यू टू टेक द 1 TB SSD स्टोरेज. एंड द अदर थिंग इज इट्स अ बिट हैवियर ऑन द बॉटम, यहाँ से थोड़ा हैवी है. लाइक अगर आप सोचते हो इसको आप लैप पे रख के यूज करोगे, टेंस टू हीट अप, थोड़ा हीट अप होता है ये वाला पोर्शन, तो आपका लैप थोड़ा सा हीट होगा एंड इट्स अ बिट हैवी. लाइक यू विल नॉट बी कंफर्टेबल कंपेयर टू एन एयर और समथिंग लाइक दैट. सो दैट्स दोज वेर द कॉन्स. बट अगेन पैसा रिलेटेड कॉन्स है, सो नॉट अबाउट द मशीन. सो कमिंग टू द क्वेश्चन, शुड अ कॉलेज स्टूडेंट बाय इट? I think the answer to that will be no, you should not, because for a college student, आप कोड वगैरह करते हो, आप डेवलपमेंट वगैरह करते हो, तो प्रॉब्ली जो इंटेल वाले वर्जन है वो हो जाएंगे, या फिर जो एयर है दैट विल सफाइस. लाइक मैं भी अपने टाइम पे एयर यूज करता था, सो दैट्स मोर देन इनफ. इफ यू आर इन टू प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग हो गया, या फिर आप प्रॉपर स्ट्रीम करते हो, OBS वगैरह यूज करते हो, आप हैवियर टास्क करते हो पैरेलल में बहुत सारे, तभी यू शुड लुक फॉर दिस मशीन. अदरवाइज आई थिंक डू नॉट इन्वेस्ट सो मच, स्पेसिफिकली वेन यू आर इन योर कॉलेज. If you are a working professional, probably yes, because you will do multiple tasks in parallel, so you can definitely invest. And as a software engineer, if you have money, then why not? So you can definitely buy it if you have money. So that was about the review of this MacBook Pro. I hope you enjoyed the review. And मैंने just as a normal, मैं कोई tech expert नहीं हूँ, मैंने just as a normal software engineer, just as a normal person इसको review किया. Probably बहुत सारी गलतियाँ भी होगी review में, but as a normal human being मैंने review किया, so don't judge me on that. एंड या इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा. अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, एक लाइक्स का टारगेट रखते हैं, 5000 लाइक्स का टारगेट रखते हैं, इम्प्रोबेबल है, बट स्टिल लेट्स कीप अ टारगेट ऑफ 5000 लाइक्स, कर देना यार. एंड अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज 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 डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग. और अगर कुकू FM चेकआउट नहीं किया, देयर इज अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, गो एंड चेक इट आउट. एंड या विद दिस लेट्स रैप अप दिस वीडियो एंड मीट इन द नेक्स्ट वन. बाय बाय, टेक केयर.